क्या आपको भी रात को सोते समय खर्राटे आते हैं और इससे पास वाला व्यक्ति परेशान हो जाता है? तो इसके मुख्य 4 कारण को समझते हैं। यदि आपका वजन ज्यादा है तो आपकी गर्दन के आसपास ज्यादा चर्बी होने के कारण श्वास नली पर दबाव बनता है, जिससे खर्राटे आते हैं। यदि आपको नाक से संबंधित कोई भी प्रॉब्लम, बाधा, इन्फेक्शन या फिर नाक की हड्डी का बढ़ना भी ये कारण हो सकता है। यदि आप ज्यादा अल्कोहल का सेवन करते हैं तो आपकी श्वास नली रिलैक्स हो जाती है, जिससे भी खर्राटे आ सकते हैं। आपको गले से संबंधित कोई भी बीमारी, एडेनोइड या फिर कोई अन्य है तो इससे भी आपको खर्राटे आ सकते हैं। ऐसी वीडियो के लिए मोर सब्सक्राइब करें।